क्या क्या है। A very very warm welcome to this absolutely wonderful, beautiful and auspicious day that brought together so many special people. I am your host of today's function, Adnan Kader Bhatt, and Adnan Kader Bhatt with my co-anchors. I am Farhana Manzoor and I am Sarish Bashir. Today we have assembled here to celebrate annual day of Government Higher Secondary School, Fatehgarh. So let's start with a huge round of applause for all of us present here. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. Ladies and gentlemen, dignitaries, invited guests, dear chief guests, Chief Education Officer Baramula, Mr. Ghulam Ahmad Bond, parents, Principal Sir, Dr. Shamim Ahmed Bhatt, Principal Higher Secondary School, Fatehgarh, friends, well-wishers, teachers, and my dear schoolmates, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Friends, our school is marching towards an extra mile with a smile in the momentous task of molding minds. This castle of real knowledge is a name with a mission to nurture each child to make a compassionate and a discerning individual through a holistic quality education. Government High Secondary School has always endeavored to impart virtues to children, which is very important and indispensable parameter in their holistic of this institute shining out there and contributing to society through different virtues. This institute is a symbol of discipline, values and unstoppable achievements. Let's have another round of applause for our beloved school and all its achievements. इस साल में हर रोज हमने अपने दिन का आगाज गेहूं से किया है, बचत लिफ्ट है, इसलिए आज के इस दिन को हम गुजारे हुए साल के साथ निस्बत देने के लिए और हमारे दिल अल्लाह की याद से मुनव्वर हो जाए और इस महफिल को पुरनूर बनाने के लिए आज के इस दिन को भी हम अल्लाह के हम बचत लिफ्ट से शुरू करेंगे। बिल्कुल फरहाना, जिससे अल्लाह हमारे दिलों को सुकून बख्शेगा और इस महफिल को अल्लाह के हमद से पुरनूर बनाने के लिए मैं दावत सुखन पेश करती हूँ यास्मीना और उनकी दोस्तों को कि वो हमारे तलबा व तालिबात को अल्लाह के हमद से अल्लाह से जोड़ दे। Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.
क्या मैं वो अपनी ऑडियंस के सामने पेश कर सकता हूँ। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, कभी ए हकीकत मुंतजर नजर आ लिबासे मजाज में, कि हजारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीने नयाज में, जो मैं सर बसजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी सदा, तेरा दिल तो है सनम आशना तुझे क्या मिलेगा नमाज में, तू बचा बचा के न रख दे तेरा आईना है वो आईना, कि शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में, न कहीं जहां में अमां मिली जो अमा मिली तो कहां मिली, मेरे जुर्म खाना खराब को तेरे अफ वो बंदा नवाज में, न वो इश्क में रही गर्मिया न वो हुस्न में रही शोखिया, न वो गजनवी सी तड़प रही न वो खम है जुल्फे आयाज में, न वो खम है जुल्फे आयाज में। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूब बंदा। Now, as everyone is expecting what's going to happen here, now come on guys, be energetic, you know how much daily exercise benefits us. And if you don't know, Farhana will tell you some lines about it. Regular exercise is a body revitalizer which cleanses our body like a rejuvenator. Exercise keeps our body healthy and makes our life worthy. Exercise keeps our mind and body fit and there will not be longing to sit. Exercise makes our skin glow so we can look alert in a show. Yes, both of you are right. So let's not take the time and call on the stage Band Master Shafi sir and his team members. Please come on the stage. शती जो जहां को रा
नमक्षति जो जहाँ खो रहे हुदा वो जात। तो यूँ है कि हक अदा ना हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने जिक्र के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र को जोड़ दिया है। यानी जब हम हुजूर का जिक्र करते हैं असल में हम अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र करते हैं, जब हम हुजूर की तारीफें करते हैं तो हम अल्लाह की तारीफें करते हैं। अल्लाह ने अपने जिक्र के साथ मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र जोड़ दिया है, इसीलिए हम अल्लाह की नियामतों का शुक्र अदा नहीं कर सकते और उनकी अल्लाह की तारीफों का हक अदा नहीं कर सकते। उसी तरीके से उसी लिहाज से हम हुजूर की तारीफों का भी हक अदा नहीं कर सकते। तो क्यों ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में एक और नात हो जाए। हाँ बिल्कुल सराना, आई थिंक यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी कश्मीरी हैं, तो क्यों ना ये नात पाक कश्मीरी में हो जाए। जी बिल्कुल, तो कुछ इस दावत को नेम जमत हिंद तौसीफ रशीद दिसूई सुवाद नाइस साइन इन ऑडियंस साइन इन दिलन मस्का तौसीफ रशीद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وصحابك يا نور من نور الله. ذكرينا आपकी मौजूदगी ने इस महफिल में चार चांद लगा दिए हैं। मेरे ये अल्फाज आपके इस्तकबाल के लिए काफी नहीं है, इसलिए मैं हमारे तमाम मेहमानान मजलिस का पुरखलूस इस्तकबाल करने के लिए खुशबू नजीर और उनकी साथियों की मदद लेने के लिए मजबूर हूँ और उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो स्टेज पर आए और हमारे मेहमानान के इस्तकबाल में चंद अशआर पढ़ें। रोशनी रोशनी सारा आलम हुआ, जिंदगी जिंदगी खिल उठी कहकशा। रोशनी रोशनी सारा आलम हुआ, जिंदगी जिंदगी खिल उठी कहकशा। प्यार का नूर हर सू बरस आज ताबों में ने फूल खिलने लगे, प्यार के दीप हर सिमत जलने लगे। आज ताबों में ने फूल खिलने लगे, प्यार के दीप हर सिमत जलने लगे। प्यार के दीप हर सिमत जलने लगे। रोशनी रोशनी सारा आलम हुआ, जिंदगी जिंदगी खिल उठी कहकशा। प्यार का नूर हर सू बरसने लगा, जगमगाने लगी वादियां वादियां। रोशनी रोशनी सारा आलम हुआ, जिंदगी जिंदगी खिल उठी कहकशा। जिंदगी हर तरफ मुस्कुराने लगी, बाग की हर कली गुनगुनाने लगी। जिंदगी हर The topic of my speech is Narwa. Through my speech, I will try to let you know all about Narwa. The references used during the research were research papers and other write-ups of Dr. Altaf sir, write-ups of Mr. Manzoor Ahmed Rotha. I am highly thankful to Dr. Altaf sir for his continuous assistance during the whole compilation of the topic.
The mountainous valley Narwhal is compilation of two words, Nar and Wow. The literal meaning of Nar in regional dialect is gorge, that means a narrow passage through land. The word Wow in Kashmiri is commonly used for fast moving air, wind. Thus the combination of words Nar and Wow makes Narwhal. Hence Narwhal is an amalgam or cluster of several Nars like Deep Nar, Hapat Nar, Muj Nar, Brer Nar, Dongal Nar, Chak Nar, Khail Nar, Bah Nar, Abshar Nar, Hak Nar, Pot Nar. Narwhal lies in the west of Baramulla. It starts from Danakan Cove and ends at Nogam from Kandi side, Gandamulla from Muzaffarabad side. As per 2011 census recorders, Narwhal Valley constitutes of 22 villages. Under political historians, Hewan village bestows as the central position in Narwhal. This village is the most populated in whole Narwhal. As per census 2011, 4,029 residents live in this village. Geographically, two villages which naturally fall in the center of Narwhal are Malpura and Fatehgarh. As an ancient archaeological site in Kralpura, Fatehgarh has been the global attention across borders since ages. It has been a seat of learning during the Buddhist period of Kashmir. It was in times of Shah Mir Sultanate, 1379, Sultan Qutubuddin Sayyid Jamaluddin Attari Astanpura Fatehgarh came along the great preacher of Islam, Hazrat Emir Kabir Shah Hamdan. He chose Fatehgarh as the seat of his region. This village has been seat of an empire since ages. Narwhal has a great potential for becoming an attractive tourist destination. It offers both natural and man-made attractions and could serve a wide sphere of tourists. Therefore, can be a दस्तगीर करो
समझने का जज्बा दे दिया। वो कश्मीर को नई बुलंदियों तक, ताकि वो कश्मीर को नई बुलंदियों तक ले जाए। तमाम मेहमान मजलिस को देखकर तारीफ के मोहताज नहीं होते हैं कुछ लोग, तारीफ के मोहताज नहीं होते हैं कुछ लोग, क्योंकि फूलों को इत्र लगाने की हाजत नहीं। मुझसे और मेरे साथियों से जितना बन पाया हमने आपका इस्तकबाल किया, लेकिन मुझे नहीं लगता कि हमने अपने मेहमानान का पुरनूर इस्तकबाल किया। तो इस हक अदायगी के लिए इस इदारे के एक अजीज उस्ताद मोहतरम सीनियर लेक्चरर कॉमर्स मोहतरम जावेद सर को मैं दावत देना चाहूँगी कि वो आपका पुर इस्तकबाल करें। Assalamu alaikum to all of you. A warm word of welcome to all of you present here, national awardees, as our chief guest for today's function, who is our worthy Chief Education Officer Baramulla. He may join us any time. We have our guest of honor, Ms. Razia Hassan, DDC member Narva. We have guest of honor, Mr. Meer Iqbal Saab, BDC member Narva. And we have with us Lalit Hora, Vishnupiya Dhamatur Vikas Adhura, Principal Hatchery School Adhura. I welcome our Mansoor Sahab to present the bouquet. I would like to cordially welcome our other guests, including Sarpanch Mr. Altaf Hussain Sheikh Saab and Deputy Sarpanch Mr. Shokat Maktoum Sheikh Saab. I would also like to give generous welcome to our invited guests, headmasters, lecturers, masters, chairpersons. Today, we have our dear students with us, who are here to celebrate Annual Day in the form of showcasing their talents and abilities to explore their hidden talent. The students have made great preparations along with their inspiring teachers, and they are ready to display in front of you. I want to bring their parents' notes that they can do wonders if given such chances to be creative and to generalize their energy and talent effectively. Today we are proud to share with you that our school has a good feedback from the parents and the society as a good performing high school of this Narva area. Not only in shaping academics, but on overall holistic development of the student. Our children have grown excellence in their academic subjects and also in the various non-academic fields like sports, arts and now IT, too with the addition of Atal Lab in our school.
प्यारे बच्चों और उनके वालिदैन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हायर सेकेंडरी स्कूल फतेहगढ़ इशू खुश नसीब सुकून यानी बच्चे खुश नसीब अमे लिहाजा ये सखा शानदार और सोने के सुहागा ये सारे प्रिंसिपल सर ये डॉक्टर शमीन सब जिस सकूल लाइफ लाइफ मह सठा शानदार सठा जानदार सकूल गोमुत ये कमी जन मे पान वह पान महसूस कर चूंकि गली रूद साथी रूद मत बस अमे ब्रोह तब योर शमीन सब सात योर जॉइन कोर तम पे आज बोर यह मान ख्याल अलाक नारवाल बजात खुद खुश नसीब कि युद्ध हूँ अफसर कौन तह नसीबस मे बागी वो दिल सनान तह कुर शमीन सब खुश आमद खे कान क्या ये उस्ताद खुश आमद खे बहरहाल अजुक एनअल डे आपने ये मनाया और अच्छी तरह से मनाया, हम भी खुश हो गए। बच्चों के प्रोग्राम देख के, इस स्कूल की तरक्की देख के ये बहुत शानदार है। उस्तादिज़ा का रोल तो यही होता है, एजुकेशन इज नॉट ओनली अबाउट यू आर टीचिंग यू आर लर्निंग फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी मैथमेटिक्स ये बच्चान करान लक पीस आसान तथा शक्ल सूरत दिवान उस्ताद इंसान सीधे पे इंसान बनावान अलहमदिल्ला बच्चन परफॉर्मेंस वुचान जन वुश शानदार बहुत तौर बहुत बड़े मैं खुश भी हो गया, मैं बड़ा महसूस हो गया। स्कूल डेवलपमेंट जहाँ तक इसका ताल्लुक है जन फैसिलिटीज स्कूल मन अटल टिंकरिंग लैब मे वो पान कम फंडस कम फंडस आने बावजूद रिसोर्सन भरपूर इस्तेमाल कर मैनेजमेंट ये उस्ताद ये हेकान कर बच्चे अस फीस दिवान अ फीसस इवज दौरान यह सकूल उन बच्चन फैसिलिटी चूंकि गवर्नमेंट स्कूलों मज बचे गरीब फैमिलियन हम जन आसूद हाल लूकन हंद बच्चे तुम प्राइवेट स्कूलों मज कर यह सोन बच्चे यह दिवान कम कलीला फीस अ फीसस इवज पत मिलन बच्चे फैसिलिटी ये बहुत बड़ी बात है। ये स्कूल मज आज जिसब हालात वो हिसाब किताब वह मैं बड़ा मुतासर हो गया युत यो इस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट टीचिंग लर्निंग प्रोसेस वो बहुत शानदार है, बहुत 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 ग्रेट है। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ यहाँ के उस्तादिज़ा का। उस्तादिज़ा भरपूर मेहनत करते हैं, भरपूर अपना काम करते हैं, जो काम उनको करना चाहिए शायद उससे भी बढ़कर वो काम करते हैं। ऐसे कई मे चूंकि शमीम सब हैज़ मै कलीग हिज मै फ्रेंड अस रूद वारस कॉल सूद अस एक बच्चे की बात हमने प्रोबेबली दो बार की कमाल जी हुई नफर बच्ची गलत वत लोगुत चूंकि इन हालात मज वुजान सी बच्चे सोशल मीडिया बीमार शिकार जो बहुत बड़ी लत लग चुकी है हमारे बच्चों को जिसके वो शिकार हो गए हैं। हमारे बच्चे ही नहीं हम सब लोग तो जो डिस्ट्रैक्शन हमारा टाइम किस में जा रहा है इसको पर पन वक्त गुजारा कमाल तो यही है कि उस दुलमुत वत पे वत पे आन कमाल ये रिजेक्ट हेकोन कर थ्रो एनी बडी टू ट्रैश डस्टबिन कमाल तो वो नहीं है। कमाल ये है कि कह नफर वत दुलमुत पे वापस आन वो शमीन सब सून करा कर एक बच्चे की उन्हें निशानदेही की मैं खुश हो गया बहुत बारामूला खदमत कर बॉयज हायर सेकेंडरी बारामूला अस तल्ला तला सुन शुक्र अस तक बनम काउंसलिंग एंड गाइडेंस सेल बच्चे वनकस वन इन बेमार शिकार ड्यू टू दिस सोशल मीडिया पे यू कैन नाउ अंडरस्टैंड बच्चे कपर कपर वातान मलिस माजे पता तथा कि मून बच्चे कत वोत यह कपर कपर वोत
खासकर इस प्रॉब्लम इन केमिस्ट्री हम वो कहते नहीं है, और वो ये हमारे बच्चे रिलेशनशिप्स का शिकार हो गए हैं। मतलब वापस लाना है इस बुराई से, वापस लाना ये उस्ताद का काम है। मैं अपने उस्ताद से यही गुजारिश करूंगा कि इस रास्ते से बच्चे जो गलत राह पे गलत रास्ते पे पढ़ रहे हैं, जो भटक गए हैं अपने राह, जो भूल रहे हैं अपनी मंजिल को, उनको वहां से वापस लाए। जब हम उस्ताद से पूछते हैं इन द फर्स्ट क्लास ऑफ द डे, आफ्टर 5 मिनट्स का टीचर जी क्लास करान डिलीवर, अमे पत करान 5 मिनट पुछान बचस सारी मम्मी मैं परेशान हूँ। किस बात से तुम परेशान हो नेहा? मम्मी आज 12th का रिजल्ट आने वाला है। ओ बुद्धू, मुझे पता है तुमने हर साल टॉप किया, तुमने इस साल भी टॉप किया होगा। आपको नहीं पता मम्मी, इस साल बहुत ही एग्जाम स्ट्रिक्ट थे। मुझे पता है तुमने मेहनत की है और इंशाल्लाह तुम्हारे अच्छे नंबर होंगे। तुम टेंशन मत लो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने के लिए ला, तुमने सुबह से कुछ नहीं खाया है। ठीक है मम्मी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हाँ मैं ठीक हूँ, आप ठीक हो? क्या आपने अपना रिजल्ट देख लिया? मैं भी अपना अभी चेक कर दी हूँ। मम्मी मम्मी, मेरे 90% आए, 90%। कांग्रेचुलेशन नेहा, देखा मैंने कहा था ना तुमने मेहनत की है। यस मम्मी। अच्छा बाहर पापा है, तुम उनको दिखाओ, मैं तो तुम्हारे लिए मीठा बना के ला। ठीक है मम्मी, मैं पापा को बता के आती हूँ। बोला ना, देखते हैं सोचेंगे फिर बात करेंगे इस बारे में। आपने बेटी का रिजल्ट देखा? हाँ 90% है, मुबारक हो। उसने पूरे कॉलेज में टॉप किया है। हाँ अब आपने आगे क्या सोचा है? अब क्या सोचा आगे का? मुझे पता है, अब आप उसका डॉक्टर कॉलेज में एडमिशन करवाओ दोगे, मेडिकल कॉलेज में। अब तुम तो समझो, अगर वो बच्ची है, इतने पैसे मैं कहाँ से लाऊं उसका एडमिशन करने के लिए? क्यों, आपने तो पैसे रखे थे ना? वो पैसे मैंने उसकी शादी के लिए रखे हैं। सिर्फ आप शादी का भूत सवार है, सिर्फ शादी। वो अभी छोटी है, उसको पढ़ना है, उसका डॉक्टर बनने का सपना है। ना तुम समझोगी ना तुम्हारी बेटी, समझने की कोशिश करो, इतने पैसे कहाँ से लाऊं मैं? ना तुम समझोगी ना तुम्हारी बेटी। मम्मी मम्मी, पापा ने क्या बोला? नेहा पापा का मूड इस टाइम बहुत खराब है, जब वो ठीक होंगे तो मैं उनसे फिर से बात करती हूँ। ठीक है। तो मिस जी, मैं ठीक, आप ठीक हो? थैंक यू मैम। मैम मुझे नहीं लगता कि पापा मुझे आगे पढ़ने देंगे। वो बोल रहे थे कि जो तुम्हारी बधाई में पैसे लगने से अच्छा है मैं तुम्हारी शादी कर दूं। मैम अगर आपके पास और कोई डिटेल्स है तो प्लीज मुझे बताइएगा। बाजार में नजीर भाई जान। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ।
बड़े खुश नजर आ रहे हैं। खुश क्यों ना हूँ, मेरी बेटी ने 60% मार्क्स लाए हैं। और अपनी सुनाइए क्या हाल चाल? बस बिल्कुल ठीक, घर चलिए मजे से गपशप मारते हैं। ठीक है चलिए। नेहा बेटा, नेहा लड़कियां बिना आजकल की। बेटा नेहा। जी पापा। जरा अंदर आओ, देखो कौन आया है। अस्सलाम वालेकुम नजीर अंकल। वालेकुम अस्सलाम। नेहा बेटा कैसी हो? बस ठीक हूँ अंकल। तुम्हारा भी तो रिजल्ट था ना? जी मेरा भी रिजल्ट था। कितने परसेंट मार्क्स आए हैं? 90%। माशाल्लाह। सादिक भाई आपने बताया नहीं। अब क्या बोलता नजीर भाई जान। नेहा अंदर जाओ, मम्मी को बोलो कुछ खाना पानी लाए। आप तो जानते हैं आज कितनी महंगाई बढ़ गई है, मैं कैसे बच्ची को पढ़ा सकता हूँ? इतने पैसे तो है नहीं मेरे पास कि उसको मैं मेडिकल कॉलेज में एडमिशन करवा सकूं। मम्मी उनके लिए कुछ खाने के लिए ले जाए। नेहा मैं तो ले जाऊंगी लेकिन तुम भी खा लेना कुछ, मुझे नहीं खाना। अस्सलाम वालेकुम नजीर भाई। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आप सुनाइए, बच्ची के इतने अच्छे मार्क्स आए हैं फिर वो उदास क्यों है? वही तो, नेहा का सपना है डॉक्टर बनने का और ये है कि मानते नहीं है। सादिक भाई आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? अरे नजीर भाई जान अभी जो बोला, मेरे पास इतने पैसे है ही नहीं कि मैं इसका मेडिकल कॉलेज में एडमिशन करवा सकूं। क्यों, गवर्नमेंट ने तो इतनी स्कॉलरशिप की स्कीम बनाई है, किसी न किसी के लिए ट्राई क्यों नहीं करते? अरे नजीर भाई जान समाज तो देखिए, उम्र भी तो निकली जा रही है उसकी शादी की। अरे सादिक भाई मुझे नहीं लगता बच्ची की शादी की उम्र निकली जा रही है। मैं तो अपनी बेटी को पढ़ाऊंगा, बाकी आपकी मर्जी। ठीक है मैं चलता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। After 2 days, बाबा आपसे कुछ काम था। क्या काम था बेटा? बाबा आपकी साइन चाहिए थी। ये किस चीज का पेपर है नेहा? स्कॉलरशिप का फॉर्म है। अभी तक तुम्हारे सर से पढ़ाई का भूत नहीं गया? बाबा प्लीज कर दीजिए ना। ठीक है कर दूंगा, एक शर्त है, अगर ये स्कॉलरशिप आती है तो ठीक, वरना उसी दौरान अगर तुम्हारे लिए कोई अच्छा रिश्ता आता है तो मैं तुम्हारी शादी करवा दूंगा। ठीक है बाबा। यस लीजिए चाय। अब आप टेंशन क्यों ले रहे हैं? टेंशन क्यों ला लूं, इस नेहा की पढ़ाई कब खत्म होगी? डॉक्टर बनना उसका सपना है। डॉक्टर बन के कौन सा तीर मारेगी, आखिरकार चूल्हा चौका ही तो करना है। अब आप उसके आंसू पैसे मत मांगो, उसने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया है ना। ना तुम समझोगी ना तुम्हारी बेटी, पागल करके ही छोड़ोगे मुझे। सर कंप्लीट डॉक्टर ट्रेनिंग। कोई है घर में? हेलो कोई है घर में क्या? जी अभी आई। कुछ सो गए खाने के लिए या भूखा ही मार डालोगे आज? मैंने आपसे कितनी बार कहा इतना गुस्सा मत किया करो, गुस्सा आपकी सेहत के लिए ठीक नहीं है। क्या हुआ? थोड़ा पानी मिलेगा? नेहा नेहा जल्दी आओ, तुम्हारे पापा को क्या हुआ? नेहा जल्दी आओ। मम्मी मम्मी पापा को क्या हो गया? पता नहीं नेहा, अभी चेक कर दी उनको। उठिए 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 जल्दी उठिए ना आप। पापा को क्या हुआ था? मम्मी परेशान होने वाली कोई बात नहीं है, पापा को माइनर पैरालिसिस का अटैक आया था, मैं इनको अभी दवा देती हूँ। ठीक है नेहा। पापा अब आपकी तबीयत कैसी है? पहले से बेहतर है बेटा। जरा थोड़ा आप चल के दिखाइए। क्या आप इसे कुछ लाती हो? ठीक है घर में कोई है? नजीर भाईजान बाहर क्यों खड़े हैं, अंदर आ जाइए। अस्सलाम
अस्सलाम वालेकुम नज़ीर भाई जान। वालेकुम अस्सलाम सादिक भाई। बैठिए। क्या हाल है, बहुत दिनों से दिखाई नहीं दिए और बहुत कमजोर भी लग रहे हो। बस नज़ीर भाई जान, तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, पर शुक्र अल्लाह का कि अपनी ही बेटी डॉक्टर थी, जल्दी से इलाज हो गया, वरना पता नहीं क्या हो जाता। देखा, अब आपको समझ आया, मैंने आपको पहले ही बोला था अपनी बेटी को पढ़ाओ। सही कहा था नज़ीर भाई जान आपने, आज उसी ने आपकी जान बचाई है। बिल्कुल नज़ीर भाई जान, देखो बेटा, नज़ीर भाई जान सही कह रहे हैं, मैं बहुत किस्मत वाला हूँ, मुझे तुम जैसी डॉक्टर का भी बेटी मिली है। बेटा हमारा हमेशा माँ बाप बच्चों को सिखाते हैं, पर आज तुमने मुझे तालीम की अहमियत बता दी। बेटा हो सके तो मुझे गलत सोच, ये गलत फैमिली के बीच में जो थी मैं, तो हो सके बेटा मुझे इसके लिए माफ़ कर देना। बाबा ऐसा करके मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं। बहुत चंचल, बहुत खुशनुमा सी होती हैं बेटियाँ, बहुत खुशनुमा, बहुत चंचल, बहुत खुशनुमा सी होती हैं बेटियाँ, नाजुक सा दिल, खामोश सी होती हैं बेटियाँ, बात बात पर रोती, नादान सी होती हैं बेटियाँ, है रहम से भरपूर अल्लाह की नियामत है बेटियाँ, घर भी महक उठता है जब मुस्कुराती हैं बेटियाँ, घर भी महक उठता है जब मुस्कुराती हैं बेटियाँ, होती अजीब सी कैफियत जब छोड़ के जाती हैं बेटियाँ, जब छोड़ के जाती हैं बेटियाँ। शुक्रिया। मोहतरम इस्माइल साहब, नेक्स्ट प्रिंसिपल डिग्री कॉलेज बारामूला। मोहतरम शाह साहब, एक्स चीफ एजुकेशन ऑफिसर बांडीपोरा। मोहतरम जावेद साहब, प्रिंसिपल हायर सेकेंडरी स्कूल बारामूला। मोहतरम शमीम साहब, प्रिंसिपल हायर सेकेंडरी स्कूल आडोरा। मैडम प्रिंसिपल गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल बारामूला। मोहतरम अल्ताफ साहब, जोनल प्रेसिडेंट टीचर्स फोरम फतेहगढ़। दीगर मैं एक का नाम लेना भूल गया, मोहतरमा शमीमा जी, एक्स मास्टर ऑफ दिस इंस्टीट्यूशन, उनको यहाँ देखकर मैं बहुत ही खुश हुआ। दीगर लेक्चर साहिबान, उसाइजा साहिबान, प्यारे बच्चों और बच्चियों, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून। सबसे पहले मैं यहाँ के प्रिंसिपल और यहाँ के स्टाफ का बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस एनुअल डे पर हमें याद किया। अपनी तरफ से और अपने पूरे स्टाफ की तरफ से, आडोरा हायर सेकेंडरी स्कूल की तरफ से आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ पूरे इंस्टीट्यूशन को आज के इस एनुअल डे पर। आप सब जानते हैं, बहुत सारे यहाँ पर जो बैठे हुए हैं जानते हैं कि मैंने इस इंस्टीट्यूशन का चार्ज एज प्रिंसिपल संभाला था 2016 में, अक्टूबर में यहाँ आया था मैं। तो पिछले साल 2021 में जुलाई में यहाँ से मैं ट्रांसफ़र हुआ था। एक कोशिश की थी हमने भी, जिस तरह यहाँ के स्टाफ मेंबर्स को भी पता है, कि इस इंस्टीट्यूशन को आगे बढ़ाएं, बच्चों में जो टैलेंट है उसको निखारा जाए, और इसके लिए हमने एक कोशिश की थी। बहरहाल अभी मैं जावेद साहब के साथ भी बात कर रहा था कि हमने भी यहाँ पर बहुत ही अच्छा एनुअल डे मनाया था 2018 में। It was great. और जो पोटेंशियल मैंने उस टाइम देखा था यहाँ के बच्चों में, उसमें कोई कमी पेशी नहीं आई है, बिल्कुल उससे भी आगे गए हैं। तो इस सिलसिले में मैं बहुत ही खुश हुआ। और जब मैं यहाँ से ट्रांसफ़र हुआ और मेरे ट्रांसफ़र ऑर्डर्स इजरा हुए थे, तो आप यकीन नहीं करेंगे, अल्लाह से मैं दुआगो था कि यहाँ इस विषय में ऐसा एक ऑफिसर आना चाहिए जो इसको, जहाँ तक हमने इसको रखा है, उसको और ऊंचाई तक पहुँचाने की कोशिश करें। बहरहाल जब मैंने शमीम साहब का नाम सुना तो
वाकतन में बहुत ही खुश हुआ, अल्लाह को हाजिर नाज जान के बहुत ही खुश हुआ कि वाकई यहाँ पर एक ऐसे प्रिंसिपल आए हैं जिन्हें वाकई यहाँ पर इस इंस्टीट्यूशन को उस उन ऊंचाइयों तक पहुँचाने की कोशिश की है जिसको जिसका इनका ख्वाब था। बहरहाल यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर देख लीजिए आप, यहाँ के बच्चों में जो टैलेंट है जो आप देख रहे हैं बहुत ही आगे इन्होंने लिया है। रिनोवेशन के हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पर जब मैंने ज्वाइन किया था कुछ पीछे एक बिल्डिंग पड़ी हुई है वो सिंगल स्टोरी थी, ग्राउंड फ्लोर था उसका, तो हमने एक कोशिश की थी पॉलिटिकल इंटरवेंशन के जरिए से यहाँ के जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको आगे बढ़ाया जाए, तो इसलिए मैं एक डबल स्टोरी वहाँ पर फर्स्ट फ्लोर कायम किया था हमने उस टाइम। यहाँ का स्टाफ जानता है वो, ये जो ये डाइस है उस टाइम भी हमने ये डाइस बनवाया था। यहाँ पर जो ग्रिल्स आप देख रहे हैं आगे या वहाँ पर यहाँ से, इसको भी हमने उस दौर में, ये मैं कहता हूँ 2018 से पहले पहले किया था, लेकिन बदकस्मती की वजह से जो आप सब जानते हैं कि 2019 के बाद जो पॉलिटिकल हालात हुए और कोविड ने क्रिपल करके रख लिया पूरे सिस्टम को, जिसकी वजह से जो काम हमें करना चाहिए था वो उन दो ढाई सालों में वो काम नहीं हो सका। बहरहाल अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि यहाँ के जो प्रिंसिपल साहब शमीम साहब हैं, डॉक्टर शमीम साहब, तो उन्होंने वाकईतन इनको बहुत आगे लिया है इस इंस्टीट्यूशन को एकेडमिक के हिसाब से या यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से, और उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह रहमान जो इनका ख्वाब है या यहाँ के जो बाशिंदगान जो है इनका जो ख्वाब है इस इंस्टीट्यूशन को उस लेवल पर देखने की उम्मीद है कि यहाँ का स्टाफ और शमीम साहब खुद इसको इसमें कोई कसर नहीं रखेंगे। बाकी हमारी तरफ से आप समझ लीजिए कि यहाँ का अगर इस साल की बात की जाए तो दो ढाई साल तो जो गुजर गए तो बच्चों की जो लर्निंग लेवल्स है आप जानते हैं कि उसमें कितनी कमी आई थी। हम सब यहाँ पर बहुत सारे टीचर्स भी बैठे हुए हैं, तो उनको पूरा करने के लिए इस साल हमें एक मौका मिला। तो जो हड़ताले वड़ताले हुआ करती वो तो नहीं हुई, पूरा एकेडमिक सेशन हमें मिला मार्च से, और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह पूरे इंस्टीट्यूशन हर एक इंस्टीट्यूशन ने अपनी अपनी जगह पर, यहाँ फतेहगढ़ की बात करें या आगरा अपने में अपने इंस्टीट्यूशन की बात करूँ तो वहाँ आसपास के जितने भी इंस्टीट्यूशन हैं उनकी बात करें तो पूरी कोशिश करती है हर एक स्कूल करता है ये कोशिश कि इस साल जो कमी पेशी रही थी पिछले सालों में उनको इस साल पूरा करने की कोशिश करें। बहरहाल इसमें बहुत हद तक हम कामयाबी हो चुके हैं, और यहाँ इस साल मार्च से अक्टूबर तक तो जो सेशन था इसकी मैं बात करूँ, पूरा सेशन मिल गया बच्चों को, और एकेडमिक्स की बात करें तो इसको भी पूरी तरह से जो है हमने निभाया है। जो हम तक जो काम था हमें टीचर्स के जो काम था बच्चों में बहुत ही ज़्यादा तवज्जो देनी है, तो इस सिलसिले में भी हर एक इंस्टीट्यूशन जिस तरह मैं देख रहा हूँ अपने आसपास के इंस्टीट्यूट में उस पर जो है काम कर रहे हैं। मॉरल एजुकेशन भी मैं तो बताऊँगा अपने इंस्टीट्यूशन की, तो मॉरल एजुकेशन पर हर दिन कुछ न कुछ हम बोलते हैं क्योंकि वक्त की अहम तरीन ज़रूरत मैं समझता हूँ। मॉरल एजुकेशन जो है जहाँ पर को एजुकेशन होता है वहाँ पर तो ज़्यादा ही इसकी ज़रूरत है। तो अल्हम्दुलिल्लाह तो आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए मैं यही दुआ हूँ कि अल्लाह ताला जो इस इंस्टीट्यूशन को, जो मेरा भी ख्वाब था यहाँ पर शमीम साहब आए इनका भी ख्वाब है, यहाँ पर जो बैठे हुए हैं या यहाँ पर के उसदा साहिबान जो है इनका भी ख्वाब है कि इंस्टीट्यूशन जो है उन बुलंदी को छुए जो इनका ख्वाब यहाँ के बाशिंदा ने देखा है, तो अल्लाह ताला इसको पूरी करे। थैंक यू वेरी मच। है तो उजाला है बहुत, आप आए हैं तो उजाला है बहुत, कैसी जलती रहे ये शमा बुझा दी जाए। जब हमने इस हायर सेकेंडरी में एडमिशन लिया था तो ये कैसी दिखती थी? यस फराना, तब से काफी कुछ डेवलपमेंट हुआ, अब तो यहाँ काफी रेनोवेशन भी हुआ है। हाँ, पर ये तो हमसे बेहतर हमारे स्कूल के एक्स स्टूडेंट्स ही जानते हैं, बल्कि मैंने तो दो एक्स स्टूडेंट्स को इस मसले पर गुफ्तगु करते भी सुना है। तो क्या आप हमें बता सकते हैं वो क्या बातें कर रहे थे? मैं आपको ये बताऊं कि वो बात क्या कर रहे थे, इससे बेहतर क्यों ना हो कि आप उन्हीं की बात सुन लें। yes,
let me call up on stage Taima and Shaisa to discuss development that are done in our school. कैसी हो? बस ठीक, तुम सुनाओ, यहाँ आज कैसे? क्या बताऊँ साइमा, मैं अपने भाई का एडमिशन करवाने आई थी, मगर मुझे तो यकीन ही नहीं हो रही वही है इसके वजह से हमने पारा है। अब क्या बोलूँ शाइस्ता, पहले तो मैं मान ही नहीं रही थी अपने भाई का यहाँ एडमिशन करवाना, पर अबू जान ने कहीं से सुना था कि यह हाई सेकेंडरी तरक्की की ओर जा रही है। पर सच बोलूं शाइस्ता, तो जब मैं खुद यहाँ अंदर आई मुझे तो यकीन ही नहीं हुआ कि यह वही हाई सेकेंडरी है, सब कुछ इतना बदला बदला सा लग रहा था। अरे तुमने प्रिंसिपल ऑफिस के सामने वो पार्क देखी, कितनी सुंदर लग रही है, और तुमने देखी, मैंने तो सुना उसने बोर्ड लगाए गए, उसने उसका नाम अटल लैब रखा है, वैसे अटल लैब होती क्या है? अरे शाइस्ता, मैंने कहीं से सुना था कि ये अटल लैब एक ऐसी लैब है जहाँ बच्चे चीजों के साथ खेलते खेलते एक नए और फायदेमंद चीजें बनाते हैं। लेकिन ये तो पहले पुरानी फिजिक्स लैब हुआ करती थी। हाँ शाइस्ता, पहले तो ये पुरानी लैब हुआ करती थी, पर यहाँ के जो नए प्रिंसिपल डॉक्टर शमीम साहब है ना, उन्होंने उसके बगल में एक फिजिक्स लैब बनाई है, और तो और सारे लैब के लिए नया सामान भी मंगवाया है। अच्छा ये सब तो ठीक है, मगर बच्चे उतने नजर नहीं आ जितने की पहले हुआ करते थे। अरे शाइस्ता, आपको नहीं पता यहाँ के जो नए प्रिंसिपल डॉक्टर शमीम साहब है ना, वो किसी बच्चे को कोई क्लास वंक नहीं करने देते। साइमा, हमारे टाइम पे भी इम्तियाज साहब किसी बच्चे को क्लास वंक नहीं करने देते, लेकिन हम तो अपनी मस्ती से लगे रहते थे। हाँ शाइस्ता, वो बच्चे तो आज बहुत ज्यादा पछता रहे होंगे। हाँ साइमा, डेवलपमेंट तो काफी हो चुकी है, वैसे डेवलपमेंट तो हमारे टाइम पे भी काफी हो चुकी थी, जब हमारे एक्स प्रिंसिपल मोहतरम इम्तियाज साहब हुआ करते थे, उन्होंने फीमेल स्टाफ रूम, मेल स्टाफ रूम और ऑडिटोरियम भी बनवाया था। डेवलपमेंट तो हमारे टाइम पे भी हुई होती, मगर वो कोविड वगैरह का मसला। हाँ शाइस्ता, वैसे आज यहाँ वर्कशॉप बेस्ड क्लासेस चलती हैं। वैसे वर्कशॉप बेस्ड क्लासेस क्या होती है? अरे शाइस्ता, आपको नहीं पता, ये एक ऐसी क्लास होती है जो एक घंटे की होती है, इसमें पहले 20 मिनट टीचर्स बच्चों को पढ़ाते हैं, और जो दूसरे 20 मिनट होते वो टीचर्स और बच्चे आपस में डिस्कस करते हैं, और जो लास्ट के 20 मिनट होते वो बच्चों से लिख के लिया जाता है। ये तो बहुत अच्छी बात है, और डेवलपमेंट भी हो चुकी है बहुत ज्यादा, है ना? हाँ शाइस्ता, और तो आज यहाँ कैंटीन भी खुली है, बच्चों को बाहर जाने की बिल्कुल इजाजत नहीं है। कैंटीन तो हमारे टाइम पे भी यहाँ थी, मगर बच्चे इतने लापरवाह थे कि चले जाते थे बाहर। वैसे आज वो बच्चे बहुत ज्यादा पछता रहे हैं, पर मैं उम्मीद करती हूँ कि हम ऐसा ना कर, हम उन बच्चों में से नहीं है कि पछताएं। हाँ साइमा, तो फिर हमने बहुत अच्छा किया अपने बालों को एडमिशन यहाँ करवा के। हाँ शाइस्ता, बिल्कुल, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि हमें ऐसे हाई स्टैंडर्ड मिली। अच्छा मैं चलती हूँ, अब देर हुआ। चलो खुदा हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। देखो जो हम पहाड़ों में जाते हैं तो जो भी उसको बोलेंगे वो वापस बोलेगा, तो हर कोई भाषा जानता है। आपके लिए हमने एक लड़की का नाम रिया था, क्या था? रिया था। उसको एक कमरे में बंद कर दिया गया, अब बोलो उसका नाम क्या होगा? माशाल्लाह, बंदरिया। जल्दी बंदरिया, बंदरिया। मैथ वाले समझ पाए यहाँ पर। एक चलो राशिद की एग्जाम्पल लेते हैं। राशिद की छोटी बहन, राशिद 6 साल का था तो उसकी छोटी बहन उससे आधी उम्र की थी। अब राशिद बूढ़ा हो गया, 40 साल का हो गया है, अब बताओ उसके बहन की उम्र क्या होगी इस वक्त? माशाल्लाह, समीर सर एंड आल्सो फरीद सर हैज एन आंसर, 37। सैम विल बी फोक सॉन्ग। फोक सॉन्ग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गरीबों द्राए इस नफ्स क्या मारे, कर ले द्राए इस पनुन कारोबार, कर ले द्राए इस पनुन कारोबार। ए कलस्पेट में बर हबा अल हबा लर हबा, कलस्पेट में बर हबा अल हबा हबा, मुदिर मुदिर अर हबा अल हबा लर हबा, मुदिर मुदिर अर हबा अल हबा लर। Sunil Nabi, gar gar fir tanim al zar.
فير تنم آني صور هي خدا صابن خر هبا الله هبا لور هبا خدا صابن خر الله هبا لور هبا مدير مدير اور هبا الله هبا لور هبا مدير مدير اور هبا الله هبا لور هبا اي ما يهي ما مدير مدير اور هاي ما يهي ما مدير مدير اور هاي ما يهي ما سنن بيور هبا الله هبا لور هبا سنن بيور هبا الله هبا لور الله هبا Praise be to Allah, the compassionate, the merciful. And peace and prayer be upon His final prophet and messenger. Revered Professor Ismail Saab, retired Principal, Degree College, Baramulla. The principals of various higher secondary schools, the principal of this institution, Dr. Shimim Saab, the Zonal Education Officer of Zone Fatehgarh, all the respected teachers, dear students, Assalamu Alaikum. Wa Alaikum Assalam. इस इदारे के साथ मेरी जज्बाती वाबस्तगी है, वो इसलिए कि 2007 में जब मेरी प्रमोशन हुई है एज प्रिंसिपल एंड दिस वाज माय फर्स्ट प्लेस ऑफ पोस्टिंग, 2007 की सेट नंबर को मैंने यहाँ पे एज प्रिंसिपल ज्वाइन किया था। एक नया ही तजुर्बा था उस वक्त एज प्रिंसिपल, वैसे प्रिंसिपल काम करने का तरह तरह के मसाइल थे उस वक्त, जिनको हमने भी अपने तौर पर अपने उस वक्त के स्टाफ के टाउन से हल करने की कोशिश की। और माशाल्लाह किसी हद तक हम कामयाबी हुए, लेकिन आज मैं देख रहा हूं कि इस इदारे ने बहुत तरक्की की है, बहुत डेवलपमेंट हुई है। वक्त वक्त पे जो प्रिंसिपल हजरात यहां पर आए, हर एक ने साहब को मुबारकबाद देता हूं कि जैसे मैं सुनने में आया और देख भी रहा हूं कि इस इदारे ने बहुत तरक्की की है और लग रहा है इनका जो इससे पहले के प्रिंसिपल साहिबान ने जो काम यहाँ पर किया है उसको वो आगे ले जा रहे हैं। यहाँ के स्टाफ को भी मैं मुबारकबाद देता हूँ और यहाँ पर मैं देखता हूँ कुछ स्टाफ मेंबर मेरे वक्त के भी हैं जो आए हैं, मैं उनसे भी मुलाकात करूँगा। बड़ी खुशी हो रही है मुझे उस्तादों की इज्जत करें, क्योंकि जो कुछ भी हम जिंदगी में बनते हैं, जो भी हम मुकाम हासिल करते हैं, वो अपने उस्तादों की बदौलत करते हैं। ये जो उस्ताद है,
ये एज गुड एज योर पेरेंट्स होते हैं। इनकी इज्जत क्या करें, बड़ों की इज्जत क्या करें, बुजुर्गों की इज्जत क्या करें, माँ बाप की इज्जत क्या करें और अच्छे इंसान बने, आदाब जिंदगी सीखें, यही बड़ी बात है अच्छे इंसान बनना। तो इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आपसे रुख्सत होता हूँ। आप इस बात से वाकिफ हुए होंगे कि हमारे स्कूल में टैलेंट की कमी नहीं है, खासतौर पर गीतकारों की तो बिल्कुल भी नहीं। और इसी सिलसिले में मैं हमारे अजीज उस्ताद मैडम शफी सर को दावत देना चाहता हूँ कि वो इस स्टेज पर आकर एक कदम पेश करें। शफी सर, खूब कमाल लगाए। एक अच्छा मौका मिला है मुझे अपनी आवाज़ सुनाने का, लेकिन गाने से पहले मैं अभी शायरी हो रही तो मेरे अंदर का शायर जागता है। मैं अक्सर अपनी शायरी माँ पे ही करता हूँ, लेकिन आज मैं मनोहर राणा एक हैं उनका शेर आपके सामने पेश करना चाहूँगा। उम्मीद है कि आपको अच्छा लगेगा। किसी के हिस्से में घर आया, किसी के हिस्से में घर आया, किसी के हिस्से में दुकान आई, किसी के हिस्से में घर आया, किसी के हिस्से में दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटा था, मेरे हिस्से में माँ आई। माँ का प्यार देखो, माँ जब बहुत गुस्से में होती ना तो रो देती है, ये देखा आप लोगों ने। चलिए मैं अपनी गजल शुरू करता हूँ। 1981 की गजल है, उपेंद्र सिंह ने गाई है। कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कहीं जमीन तो कहीं आसमान नहीं मिलता, कहीं जमीन तो कहीं आसमान नहीं मिलता, जिसे भी देखिए वो अपने आप में गुम है, जिसे भी देखिए वो अपने आप में गुम है, जुबां मिली है मगर हम जुबां नहीं मिलता, कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, बुझा सका है बला को वक्त के शोले, बुझा सका है बला को वक्त के शोले, ये ऐसी आग है जिसमें धुआं नहीं मिलता, कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, तेरे जहान में ऐसा नहीं कि प्यार न हो, तेरे जहान में ऐसा नहीं कि प्यार न हो, जहाँ उम्मीद हो इसकी वहाँ नहीं मिलता, जहाँ उम्मीद हो इसकी वहाँ नहीं मिलता, कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कहीं जमीन तो कहीं आसमान गजल पेश करना चाहता हूँ। तरम्मुम में तो मैं नहीं गाऊंगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आप इसको पसंद करेंगे, खासतौर पर अल्ताफ सर, शफी सर, जावेद सर।
और मुझे मुझे ये पूरा यकीन है कि आप उसको पसंद करेंगे। फैजा अंजर, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब नामा, मैंने समझा था कि तू है तो दरख्शा है हयात, तेरा गम है तो गमे दहर का झगड़ा क्या है, तेरी सूरत से है आलम में बहारों को सबा, तेरे आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है, तू जो मिल जाए तो तकदीर निगू हो जाए, यूं न था मैं फकत चाहा था यूं हो जाए, अनगिनत सदियों के तारीख बहे माना तिलिस्म, रेशमो अतलसो कम ख्वाब में बनवाए हुए, जा बजा उठते हुए कोचा वो बाजार में जिस्म, खाक में लकड़े हुए खून में नहलाए हुए, लौट जाती है इधर को भी नजर, मगर क्या कीजिए अब भी दिलकश है तेरा हुस्न, मगर क्या कीजिए, तू जो मिल जाए तो तकदीर निगुम हो जाए, और भी दुख है जमाने में मोहब्बत के सिवा, राहत और भी है वस्ल की राहत के सिवा, और भी दुख है जमाने में मोहब्बत के सिवा, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब नामा। موڈ زبردست Is the heat that's ripped
रहीम बिस्मिल्लाह से शुरू होती है इब्तिदा मेरी, बिस्मिल्लाह से शुरू होती है इब्तिदा मेरी, ये महफिल खुश रहे ये दुआ है मेरी। इज्जत मॉब, प्रिंसिपल सर, गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल फतेहगढ़, कायदे कारवान, मेहमान खुसूसी, चीफ एजुकेशन ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट बारामूला, दीगर मेहमानान गिरामी, उस्तादा किराम और मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मैं आप सबके सामने अपने आप को इंट्रोड्यूस करती हूँ, क्योंकि इस स्कूल में काफ़ी स्टूडेंट्स और टीचर्स नए आए होंगे जो कि मुझे नहीं जानते होंगे। माई सेल्फ सहरिश शबीर, आई एम फ्रॉम बदमुल्ला एंड अल्हम्दुलिल्लाह आई एम स्टूडेंट ऑफ बीए फाइनल ईयर। तो आज जो कुछ भी मैं आपको बताने जा रही हूँ वो अपनी लाइफ के बारे में बोलूंगी कि मैं यहाँ तक कैसे पहुँची। तो अगर हम आज की लाइफ देखें तो आज की लाइफ, सबकी लाइफ फुल ऑफ स्ट्रगल होती है, लेकिन जो डिसेबल पर्संस होते हैं उनकी लाइफ फुल ऑफ स्ट्रगल के साथ साथ कॉम्प्लिकेटेड भी होती है। मैं क्या बताऊं आप सबको, मुझे कितनी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी, मुझे कितना स्ट्रगल करना पड़ा, तभी मैं आज फाइनल ईयर में पहुंची। तो अगर मैं आप सबके सामने अपनी लाइफ का एक इंसिडेंट शेयर करूं जो मेरे साथ रिसेंटली हुआ है, इस टाइम तो मैं फाइनल ईयर में पढ़ती हूँ, मेरे फोर्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम था और मैंने 60 लेक्चर्स प्रिपेयर किए थे और मैंने पूरा सिलेबस कवर किया था, लेकिन एग्ज़ाम के दिन तक मुझे कोई राइटर अरेंज नहीं हुई, लेकिन मैंने गिव अप नहीं किया, मैं नहीं हारी, मैंने हिम्मत नहीं हारी और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा एग्ज़ाम भी हुआ और अच्छे से हुआ। जिस दिन मेरा एग्जाम था मुझे कॉलेज में बोला गया आप जल्दी आना, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं कॉलेज वालों की भी बहुत शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने भी मुझे बहुत ही ज़्यादा काबिल और ज़हीन राइटर दी। अगर मैं भी
उस टाइम सोचती कि मैं अपना एग्जाम डिटेन करूंगी, मैं नहीं दूंगी तो शायद मैं एग्जाम नहीं देती। आप खुद सोचो मेरे लिए कितना सैड था वो टाइम। मैंने 60 लेक्चर्स प्रिपेयर सर है, मैं तो सर आपको पर्सनली नहीं जानती, बट थैंक यू सो मच सर, आपने मुझे यहाँ पे खायदा मैम के कहने पर बुलाया और अपने थॉट्स रखने का मौका दिया। और आप सबसे भी रिक्वेस्ट करती हूँ, अपनी लाइफ में कभी गिव अप नहीं करना चाहिए। हम तो सोचते अगर हम कभी कभार अपनी क्लासेस में फेल हो जाते हैं, किसी क्लास में हम रुक जाते हैं, हम सोचते नहीं लाइफ इतनी है, अरे नहीं लाइफ इतनी नहीं है। मैंने अपने माइंड में बस एक बात रखी है, आई कैन डू एवरीथिंग इन दिस वर्ल्ड। तो जब मैं एज डिसेबल ये सब कर सकती हूँ, आपके पास तो अल्लाह ताला ने इतनी नियामतें दी है, मैं तो बस 25% जिंदा हूँ, 75% तो डिसेबल हूँ। आप लोग तो अल्हम्दुलिल्लाह नॉर्मल हो, बट आप लोग क्यों गिव अप करते हो लाइफ को। और ये स्कूल, जब मैं इस स्कूल में आई तो सब लोग कहते थे स्कूल ऐसा है स्कूल वैसा है, लेकिन अल्लाह की कसम खाकर कहती हूँ, जैसा वेल क्वालिफाइड स्टाफ मैंने यहाँ पे देखा और जैसा केयरिंग स्टाफ मैंने यहाँ पे देखा, वैसा मैंने किसी स्कूल में नहीं देखा। ज्यादा मशकूर हूँ और मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझती हूँ कि मैं इस स्कूल की साबिका तालिबा हूँ। और मैं अपनी तरफ से स्कूल के जो उस टाइम पे भी यहाँ पे प्रेजेंट थे, और जो अगर उनमें कुछ टीचर्स इस टाइम प्रेजेंट है, मैं उनको अपनी तरफ से मुबारकबादी पेश करती हूँ। स्पेशली मेरी गाइड, मेरी इंस्पायर, मेरी होप खालिदा मैम, थैंक यू सो मच मैम। शुक्रिया सैरिश। सैरिश ने बार बार अपनी स्पीच में बोला कि खालिदा, सबसे पहले मैं और तलबा व तालिबात को सालाना तकरीब शानदार और खुश असलूबी से मुनक्कद करा के फतेहगढ़ हायर सेकेंडरी स्कूल की मिसाली व शानदार रिवायात को कायम रखने के लिए दिल की समी गहराइयों से मुबारकबाद देता। बच्चों ने हर एक प्रेजेंटेशन जिनका मैंने पूरा लिस्ट बनाया है, अगर मैं थोड़ी देर के बाद बोलता तो शायद इसे भी कम करना पड़ता। आई एम सॉरी आई कांट गिव द लिस्ट। आपने भी देखा तो हर एक जो प्रेजेंटेशन थी उनमें आला मियार था, रबी जबत था और खुद एजमाजी का मुजाहरा किया। अल्लाह आप सब उनको सलामत रखे और किसी भी अदारे, खासकर हर एक तालीमी अदारे को अपना मुनफरिद कल्चर, मुनफरिद करेक्टर, मुनफरिद आइडेंटिटी और मुनफरिद मुकाम होना चाहिए। मैं लगभग 15 साल पहले इस स्कूल में आया और तब से फतेहगढ़ हायर सेकेंडरी स्कूल के बारे में कुछ न कुछ सुनता रहा और इस स्कूल की शान बढ़ाने के लिए वाकई सभी प्रिंसिपल साहिबान, असातिज़ा किराम, अराकीन गैर तदरीसी अमला और तलबा व तालिबात ही नहीं, बल्कि जैसा कि मैंने सुना यहाँ की सिविल सोसाइटी और वालिदैन भी मुबारकबादी के हकदार हैं। When I compare the institutions, मैंने कहा कि हर एक इंस्टीट्यूशन को अपना एक अपना कैरेक्टर, एक अपना कल्चर होना चाहिए। I have seen, मैंने बारामला कॉलेज में ज़्यादा सर्विस दी और अगर आप जानते होंगे कि स्मॉल कॉलेज आई करने छोपे में शोर कर छोका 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 900 300 400 500 वुमेन इज प्रीमियर कॉलेजेस ऑफ कश्मीर वैली, मगर बारामूला कॉलेज है सरपास ऑल दीज कॉलेजेस इन इट्स यूनिकनेस एंड पोटेंशियल फॉर एक्सीलेंस ए ग्रेड एंड नाउ द ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट।
सिमिलरली इतनी डिस्टिंक्शन जो मैंने 15 साल पहले भी देखी, आई थी इट इज़ ग्रोइंग और इसका सहरा वाकई यहाँ के स्टार, यहाँ के प्रिंसिपल साहिबान, जिसने भी यहाँ अपना हिस्सा अदा किया, किसी ने कम किया, किसी ने ज़्यादा किया, मगर स्कूल तरक्की करता गया। ये हमारा फ्यूचर है, ये हमारे पास अमानत है, इसको बनाना ज़रूरी है। बदकिस्मती से हमने बजट मिलत तीन गलतियाँ की जो मैं फील करता हूँ, पता नहीं आप इसे इत्तेफाक करेंगे या नहीं। एक ये कि हमने मजबूत अदारे कायम नहीं किए, ये हमारी बदकिस्मती और बदहाली की वजह थी। आप बताएंगे कि हमारे पास इंडिया में, थ्रू आउट इंडिया, वेस्ट में, एशिया में इतनी सारी यूनिवर्सिटीज हैं, IITs हैं, IIMs हैं, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ हैं, अदर यूनिवर्सिटीज़ आर देयर, हॉस्पिटल्स हैं, मेडिकल कॉलेजेस हैं। मुझे आप बताइए, जरा कंपेयर कीजिए, जितनी भी डिस्कवरीज हुई हैं, साइंटिफिक डिस्कवरीज, जितनी भी इन्वेंशन हुई हैं, हमारा उसमें कितना हिस्सा है? टचिंग ज़ीरो। अब पेंसिल दीजिए, पेन देख लीजिए, घड़ी देख लीजिए, मैंने बॉडीपोरा नहीं है, ओनली प्लीज हेल्प इन दिस। और महफूज बच्चे भी महफूज है, अगर कोई मदद के जमाने में क्या जान इज्जत बच्चे इनके जमाने में सारी है, अल्लाह का फजल है, इनकी पढ़ाई की देते हैं, इनको पढ़ाते हैं स्कूलों में। अच्छा, राउंड द ईयर उनको हम ट्यूशन देते हैं, एवरी फैसिलिटी इज देयर, कंप्यूटर ट्रेनिंग इज देयर, बच्चे अच्छे मंदिर टेलरिंग एवरी टाइप ऑफ फैसिलिटी आप जब कीजिए वहाँ। जो सर सबसे इम्पोर्टेंट इसमें जो है ब्लाइंड स्टिक हमारी, ब्लाइंड स्टिक ATL का हमारा, ATL का ब्लाइंड स्टिक हर जगह चल रही है, 24 आते हैं इसमें, एडिशन है सब सारे टूल्स बन रहे हैं। ये ATL से आया, ATL का है सारा हमारा, किसी ने उड़ान की? हाँ उड़ान सर। अब असाधिकार का काम देखो, पास बेंगलुरु में हमारे दो बच्चे गए घूमे से, जो ऐसी कौन सी चीज है जो अंधा और काना दोनों आंख वाला भी देख सकता है और जिसके पास आंख नहीं है वो भी देख सकता है? कौन सा डिवाइस है, जिस इन्वेंशन है जिससे हम दीवार के आर पार देख सकते हैं एकदम आर पार, कोई ये नहीं है? अल्ताफ सु नहीं, रॉन्ग आंसर, डायरेक्टली देख सकते हैं, आर पार दीवार के आर पार देख सकते हैं विदाउट एनी देर, खिड़की। डिप्टी CEO बांडीपोरा, प्रिंसिपल बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल बारामला मोहतरम जावेद साहब, प्रिंसिपल हायर सेकेंडरी स्कूल औडूरा मोहतरम इम्तियाज साहब,
जाड़ियो फतेहगढ़ मोहतरम आशिक हुसैन कार साहब यहाँ पे हाथ में पूरा ये स्पीच रिकॉर्ड करना ये चल रहा है मेहमान गरामी वालदेन और प्यारे तलबा और तालिबात अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मुझे इस बात की बेहद खुशी है कि आज हमारे इस छोटे से इदारे में डिस्ट्रिक्ट बारामूला की बेहतरीन और आला हस्तियां तशरीफ फरमा है और हम सबको उनका इस्तकबाल करने का मौका मिला है। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ मोहतरम सीओ साहब का जिनका इंतहाई बिजी शेड्यूल है और इस वक्त भी वो सीधा श्रीनगर से यहाँ तशरीफ फरमा हुए और मोहतरम इस्माइल साहब का कि इन्होंने इस मौके पे हमारी इज्जत अफजाई फरमाई। सभी दीगर प्रिंसिपल साहिबान का जिन्होंने अपने इंस्टीट्यूट छोड़ के वो यहाँ तशरीफ लाए और हमारी इज्जत अफजाई की। सर एनुअल डे मनाने का एक बड़ा मुद्दा और मकसद जैसा कि आप सब लोग समझते हैं कि हमारे तुलबा और तालिबात पूरा दिन एकेडमिक्स के साथ पूरा साल एकेडमिक्स के साथ और इनमें जो छुपे टैलेंट्स हैं वो या तो डिफरेंट प्रोग्राम्स में या फिर ऐसे ही किसी एक प्रोग्राम में वो जब अपनी सारी सलाहियतें जो उनमें है उनको शोकेस कर सके वो अपने पेरेंट्स तक पहुंचा सके और जो पेरेंट्स सिर्फ अपने बच्चों को किसी एक पर्टिकुलर लाइन में देखते हैं वो ये देख सकें कि उनके होनहार उनके बच्चे पूरा साल स्कूलों में क्या करते रहे उसको वो देख सकें। हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि ये वाला इंस्टीट्यूट जो है इसमें जिस तरह हो सके हम एकेडमिक्स के साथ साथ यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ का डिसिप्लिन उसको बेहतर करने की कोशिश करें लेकिन ऐसा हरगिज भी नहीं है। ये मेरे उन्हीं जो पेशरो रहे हैं मोहतरम चाँद साहब हूँ या मोहतरम इम्तियाज साहब हूँ ये दरखत उन्हीं के लगाए हुए हैं। हम अब सिर्फ आबियारी करते हैं कोशिश करते हैं इसको और बड़ा करने की। इसमें पूरी कोशिश की है कि हमारी पूरी टीम सभी उसाजा किराम मिलके जिस तरह भी हो सके हम अपने बच्चों को किसी ऐसी डगर पे लाए जहां जैसे कि अभी हमारे मोहतरम प्रोफेसर इस्माइल साहब बता रहे थे कि अगर हम अपने कंट्रीब्यूशंस को देखें एज एन इंस्टीट्यूट एज एन इंस्टीट्यूशन वो उस लेवल के नहीं है जिसकी हमसे तवक्को की जा सकती है। हमारे पास वो जनरेशन है जिसके पास हजार हा चैलेंजेस हैं और सभी इस चीज का रोना रोते हैं। मोबाइल तो आ गया इंफॉर्मेशन दे गया लेकिन इतनी सारी चीजें और भी दे गया कि अब हमारे पास बाकी चीजों को समझने परखने चलाने का मौका ही नहीं रहा। ऐसी सूरत में एक उस्ताद पे ही जब माँ बाप को बहुत ही मुद्दत बहुत ही कलील टाइम मिल रहा है अपने बच्चों को देखने का वो या तो अपने कामों में मशगूल या फिर किसी और चीज में उस्ताद ही पे वो सारी जिम्मेदारियां आ जाती है कि वो इस कौम को एक बेहतरीन ऐसी डगर पे ले जाए ऐसी जगह पे ले जाए जहां आने वाली कौमें या आने वाली कोच जो हमारी होगी उनकी ये रहनुमाई कर सके।
हमें अपने इन बच्चों पे पूरा यकीन है, पूरा भरोसा है। इंशाअल्लाह वक्त के साथ साथ ये अपने आप को हर सांचे में डाल रहे हैं कि बेहतर से बेहतर कर सके, चाहे एकेडमिक्स हो चाहे जो भी फील्ड हो, इस सारी चीजों में बेहतर करने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं। यहाँ के स्टूडेंट्स सर इतना ही नहीं कि वो पढ़ाई में या बाकी चीजों में, जब सारे लोग डरते हैं कि बच्चों से कोई काम करा ले और फिर पता नहीं क्या हो, किस तरह से इसको लिया जाए, कहीं ये इस तरह की वायलेशन न समझी जाए, लेकिन मैं बड़े इस बड़े मंच पे इस तरह इस वक्त बात कह रहा हूँ कि मेरे बच्चे, हमारे स्टूडेंट्स मेरी हर चीज में हमारे साथ हैं। ये यहाँ की छोटी सी छोटी चीजें, सफाई, यहाँ के सारा ये कुछ आप ये देखिए, चाहे रन करना हो कुछ करना हो, अल्लाह की कसम ये मेरे ये बड़े एजाज की बात है। जब भी जिस चीज के लिए कहा गया ये हर चीज में पेश पेश रहते हैं। मैं अपने सारे स्टूडेंट्स का इसके लिए बेहद मशकूर हूँ। मुझे उम्मीद है इनमें पोटेंशियल है, इनमें सारी चीजें ऐसी मौजूद है, ये किसी भी लेवल तक जा सकते हैं और किसी भी बेहतरीन से बेहतरीन मुकाम को पा सकते हैं। यहाँ मेरे लिए और हम सब के लिए जो इंस्पायरेशनल चीज थी, जो मेरी प्यारी बेटी कहूंगा मैं और हम सब की प्यारी, जो यहाँ जिसके लिए सब ने कहा, सहरिश जो कि स्पेशली एबल्ड चाइल्ड इसी इंस्टीट्यूट की रही है, और इन्होंने ह्यूमन बीइंग के विदाउट विजन, इन्होंने इस वक्त वो अपनी ग्रेजुएशन के आखिरी मराहिल में है। मैं उस बच्ची को, उस बेटी को मुबारकबाद देता हूँ, उसके उस हिम्मत को, उसके हौसले को कि वो अपने आगे चल के, और वो हमारे सारे बच्चों के लिए भी एक इंस्पायरेशन बने, और वो हम सारे बच्चों को, जो भी हमारे यहाँ मौजूद बच्चे हैं, वो सब उससे सीख लें कि आप क्या नहीं कर सकते। सिर्फ आपकी, जैसे कि हमारे एक शाह साहब ने यहाँ फरमाया कि आपके पास कॉन्फिडेंस, डेडिकेशन, ये सारी चीजें मौजूद हों तो आप कुछ भी पा सकते हैं, आप किसी भी मंजिल को जा सकते हैं। लिहाजा ये मैं आपसे भी उम्मीद और करता हूँ कि मेरे जो भी स्टूडेंट्स इधर हैं, वो आगे चलने के लिए हम उनके साथ हैं, पूरे उनके बड़े सारे एकेडमिशियंस साथ हैं, वो आगे चले, वो कोशिश करें, इंशाल्लाह आप पूरी दुनिया को तस्खीर कर सकते हैं और हम आपका बेहतर से बेहतर फ्यूचर देखना जो चाहेंगे, और ये हम सबकी दुआ भी है। मुझे मालूम है सारे बच्चे सुबह से यहाँ कई वो थक भी गए होंगे, सर्दी का भी यहाँ बहुत ज़्यादा हवा चल रही तेज, तो इस सिलसिले में उनका बेहद शुक्रिया है कि वो बहुत डिसिप्लिन के साथ पूरा दिन रहे, और उम्मीद है कि प्रोग्राम के आखिर तक वो बड़े डिसिप्लिन का मुजाहरा करेंगे, और इंशाल्लाह अपने भी और हम सब की इज्जत किसी में इसमें इज्जत बढ़ाने की कोशिश करें। मैं सभी मामान ग्रामी का बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने अपना कीमती टाइम निकाल के हम सब लोग की इज्जत अफजाई की। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। Very sweet voice. Let me call on the screen, Mr. Saqib. Tawseef Ahmed, Nazim Kashmir. Tawseef, welcome. I'm calling on the screen, Nazim Shabib. This is the senior secretary from Shahistari Jalan, sir. Next candidate is Kushbu for his Kashmiri poem. Kushbu. चाक तेराने दिल को सबा जानती है, कौन ताकू पे रहा कौन सरे रह गुजार। इमेंसली प्लीज, दिस मैन हैज क्वालिटीज, एमलगेमेशन ऑफ ऑल द क्वालिटीज विद द बेस्ट टीचर ही कैन। दिस इज द डिजायर ऑफ एवरी टीचर टू कम ऑन स्टेज वंस इन लाइफ टू रिसीव दिस वेरी इंपॉर्टेंट अवार्ड। एंड आई वो सब तो समझा वो स्टाइल वो स्टाइल नॉट वो सिर्फ की चीज है।